घने जंगल के बीच एक चौड़ी पगडंडी पर एक ताकतवर गैंडा आगे बढ़ रहा था। उसी रास्ते पर सामने से एक भारी भरकम भैंसा आ रहा था। दोनों ने एक दूसरे को देखा और रास्ता छोड़ने को तैयार नहीं हुए। गैंडे ने अपनी नुकीली सींगें झटकी, भैंसे ने अपने बड़े बड़े सींग बजाए। अचानक दोनों जोर की दहाड़ के साथ एक दूसरे की ओर दौड़े। धड़ाम, धूल का गुबार उठा और कुछ पल बाद दोनों हंसते हुए अलग हो गए। असल में वे पुराने दोस्त थे, बस ताकत की मस्ती कर रहे थे। लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।